हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग। जैसे कि आपने मेरी पिछली वीडियो में देखा कि मैंने अनबॉक्सिंग की एक सोनी के म्यूज़िक सिस्टम की, जो कि एक हाई इन क्लास है। तो आज मैं आपको उसके फीचर बता देता हूँ, बाद में हम करेंगे साउंड टेस्ट। ओके, लेट्स गो। आप देख सकते हैं कि बूफर्स, बेस, स्पीकर, स्क्रीन, ऊपर कंट्रोल पैनल है, सीडी ड्राइव भी है। सीडी ड्राइव पता नहीं क्यों लगाई है, क्योंकि मॉडल में सीडी की लोड ही नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। अरे जहाँ पे पावर बटन है, साउंड फील्ड, मेगा बेस, स्पीकर लाइट और वॉल्यूम अप डाउन बटन और काफ़ी ऑप्शन है इसमें। आप तो इसे आप यूज़ कर सकते हो ब्लूटूथ से, यूएसबी से, डिस्क से, और आप इससे अटैच कर सकते हो, अपना गिटार अटैच कर सकते हो और अपना माइक पे अटैच कर सकते हो। आप गिटार जहाँ से अटैच कर सकते हो, यूएसबी जहाँ से अटैच कर सकते हो। तो इसे मैंने यूज़ किया 15 दिन लगातार। तो बात मेरी मानो भाई, इसकी आवाज़ काफ़ी क्लियर और बेस काफ़ी हाई है। तो इसकी एमआरपी देखते हैं। एमआरपी इसकी 16,990 रुपये। तो मैंने अमेजोन से ख़रीदा है, मुझे पड़ा है 14,990। अमेजोन से 14,990 रुपये का पड़ा है मुझे। तो भाई बात मेरी मानो तो पैसा वसूल प्रोडक्ट है। तो अब हम इसकी करते हैं साउंड क्वालिटी टेस्ट एंड बेस है। तो मैं अलग अलग गाने बजाऊंगा, तो देखते हैं इसकी बेस कैसी है और साउंड कैसी है। तो लेट्स गो। तो इसे मैंने किया अपने मोबाइल से ब्लूटूथ से अटैच किया है। तो हम गाने लगाएंगे अब। तो आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में बताइए। थैंक यू।